your bowlers and their ends as well. This is a batting power play over as well. Tirana Tushara, such a great cricketer. Last year we saw Zulkarnain playing for Pakistan in this league. And this year Tirana Tushara, representing Sri Lanka in tennis ball cricket, is certainly the biggest testimonial that 10PL could have got. Last year, Virendra Sehwag was the brand ambassador, and this year, Wasim Akram endorsing this tournament itself is the moment of glory, moment of pride, and a moment of satisfaction. So, Sultan now bowling in right arm over the wicket. First delivery, it pitched on the off stump and deviated a bit on the offside. A good length delivery which kept the batsman guessing till last moment whether to play it or leave it. A fuller length delivery, an over pitch probably, and he tossed it up in the skies for a single. Now look at the beauty of Sharjah International Stadium under the floodlights. The ground that has witnessed so many crucial encounters at the international level. And we all are lucky enough to witness this live here. In whatever way, as a player, as an official, as a spectator, as a player. I mean, being at international value itself increases your performance level. You get self-motivated, you get inspired, and then you go out and perform your best. And that's what we saw. Tirana Tushara, this time a better delivery, change of pace by Sultan. He is a thinking cricketer. What I like about Sultan is whenever he walks on his approach, he thinks, he talks to himself. What delivery I bowled last? What delivery I shall bowl next? How can I go out and contain the batsman? What problems I'll be posing for the batting side? This time, high in the air. There is an attempt to catch it. Finally, he misses it. But the effort needs appreciation because he tried his best. And Bharat Lohar, now walking back again to his fielding position. He's the skipper of the side. Score 38 for the loss of 4 wickets. Sultan bowling this a full toss delivery, and you can't set fielding for such shots. But look at that. He gave his heart out. Couldn't get the catch. But finally, I must say that he ran as if he's not wearing shoes, but he's wearing skates. The way he slided, the way he glided. Oh my God, that was the effort worth giving. And with this now, couple of runs in the kitty and score 40 for the loss of 4 wickets. Globeling West are shipping. Have been doing great job in the fielding. Yes, they might not have taken some half chances, but you try, and that's what matters the most. Again, this time it went in the air like a rocket missile, and there's an easy catch given. He's not going to drop those, and Sultan finally settles the score and gets his man. So the batting power play over, get them wicket. Naeem took that catch, and Sultan finishes over with a success. New batsman is Vinod Kumara.
Vinit Kumar is the new batsman joining in Tilan Tushara. छह ओवर की समाप्ति 40/5 एक ऐसा स्कोर जो वो देखना नहीं चाहते बार बार, लेकिन जो हुआ है उसे हम बदल भी तो नहीं सकते. कहा गया है व्हेन यू डोंट हैव द थिंग्स दैट यू शुड लाइक द थिंग्स दैट यू हैव. अब जो मिला है उसी में आगे क्या किया जा सकता है उसकी कोशिश जारी रहेगी. नए ओवर की पहली गेंद से बांशेक द्वारा देखना होगा. गेंद जारी है थर्ड मैन बाउंड्री की तरफ. एक रन को पूरा किया, दूसरे की दौड़ लगा चुके हैं. तेज कदमों से भागकर इस रन को पूरा किया है. स्कोर आगे बढ़ता हुआ 42 और ये लेग बाय दिया गया अंपायर कल्याणी घोरपड़े. दूधिया रोशनी में 70-80-90 के स्कोर शायद न देखने मिले. 50-60-65 के 50-60 के बीच का स्कोर भी सही रहेगा. इस बार मिसाइल की तरह फिर से गगनचुंबी शॉट और इस बार भी देखिए बिल्कुल बॉर्डर के करीब उस कैच को मुकम्मल किया. खुशी का इजहार किया. बड़ा विकेट. लाजवाब कैच गिरीश कोसरेकर और विकेट यहां पर लिया सिब्बान ने. ग्लोबलिंग वेस्टार शिपिंग ये जो टीम है इसमें आप देखें कई नामी गिरामी खिलाड़ी खेल रहे हैं. भरत लोहार कहिए, सिब्बान कहिए या फिर गिरीश कोसरेकर कहिए, मंगेश वैती कहिए, और ये सारे क्रिकेटर्स ने मुंबई और महाराष्ट्र का इंडिया का ए ग्रेड क्रिकेट खेला हुआ है. और अरशद होंडो इनको भी हम कैसे भूल सकते हैं, एक हाई परफॉर्मर क्रिकेटर. और इस वक्त की परिस्थितियों को देखते हुए ग्लोबलिंग वेस्टार शिपिंग का पल्ला थोड़ा सा भारी है. दूसरी पारी अभी बाकी है लेकिन शुरुआत अच्छी ली है. 42-6 विकेटों के नुकसान पर विनोद कुमार अपना खाता नहीं खोल पाए. नया बैट्समैन निशान. इस बार मिस टाइम किया है. क्या एक और विकेट होगी? जी हां, खुशी का इजहार और आउट होकर वापस लौटे. चल उड़ा दे दिल्ली आज यार रे, चल उड़ा दे दिल्ली आज यार रे. तिलन तुषारा आउट हो गए कॉटन बोल्ड. और तिलन तुषारा ने आउट होने से पहले दो रन पर आउट हुए हैं और दो गेंदों में दो विकेट. अब हैट्रिक के मौके पर इस मैच में एक चीज हम देख रहे हैं कि हिम्मत नहीं हारना. एक समय था जब कसुन जिस हिसाब से बैटिंग कर रहे थे हमें ऐसा लगा कि शायद सुपर फैशन श्रीलंका आगे बढ़ जाएगी, लेकिन उसके बाद जो बदलाव लाया सुल्तान के ओवर में और अब सिब्बान हैट्रिक पर. हैट्रिक को बचाया, ड्राइव किया है नए बल्लेबाज ने. एक रन को पूरा किया, दूसरे की दौड़ लगाना चाहते थे वहां पर तेज कदमों से दौड़े. बल्लेबाज है शिदान. पटक कर किया था, मिड विकेट की तरफ खेला. एक रन को पूरा करेंगे शिफान. इन्होंने वहां पर रन को अंजाम दिया. सातवें ओवर की आखिरी गेंद लेकर तैयार है सिब्बान शेख.
इस बार उठा दिया है, एक और कैच होगा ऐसा लग रहा है, बहुत तेजी से अर्शद होंडो, और होंडो के हाथ से वहां पर गेंद छूटी, बटर फिंगर हाथ में मानो ताली मार दी गेंद ने और नीचे गिरी और जीवनदान मिला। बट कोशिश बहुत बढ़िया थी, लगभग 25 से 30 मीटर दौड़कर गए थे किसी फराटा धावक की तरह और अपना संतुलन नहीं रख पाए, शायद कुछ समय के लिए नजरें हट गई, लेकिन उस कोशिश को देखिए टीम के तमाम खिलाड़ी शाबाशी देते हुए, ये बहुत जरूरी होता है, बात बनी तो अच्छी बात है, बात न बनी तो बन जाएगी, ये सोच को लेकर चलना होगा। यहाँ पर 7 ओवर का खेल समाप्त होता हुआ शिफान को मिलते हुए 2 रन और स्कोर आगे बढ़ता हुआ अब जाकर 47 for 7। फील्डिंग के ऊपर गेम निकलता है, फील्डिंग इज लाइक मैथमेटिक्स, द मोर यू प्रैक्टिस द मोर यू बिकम परफेक्ट। स्कोर रिकंसाइल कर रहे हैं हम, 46 शुड बी द फाइनल स्कोर, और इसीलिए क्रिकेट कोच बताते हैं कि आप बैटिंग प्रैक्टिस एक बार चूक सकते हैं, बॉलिंग प्रैक्टिस चूक सकते हैं, बट फील्डिंग और फिटनेस प्रैक्टिस कभी ना चूकें। आखिरी ओवर की शुरुआत, पहली गेंद और यहां पर क्लोज टू द बॉडी खेल दिया था, विकेट कीपर के हाथों में एक आता हुआ आसान कैच और विकेट नंबर 8। फल के हाथों में आता हुआ कैच और रईस को मिलती हुई सफलता। सुपर फैशन श्रीलंका ने शुरुआत अच्छी की लेकिन आखिरकार उनकी बल्लेबाजी थोड़ी आउटडेटेड हो गई और 8वें विकेट का पतन, नया बैट्समैन है दानुका फर्नांडो। श्रीलंका का क्रिकेट टेनिस क्रिकेट में काफी आगे बढ़ रहा है, गेंदबाजी में धार लेकर गेंदबाजी करते हुए वहां पर रईस, आउट होने वाले बैट्समैन रहे थे वहां पर, कैच लिया था अल्फल जो कि विकेट कीपर है। रईस की अगली गेंद इस बार बल्ले के बाजू से और ये भारी सीधा, बहुत ही खराब तरीके से विकेट गिरता हुआ यहां पर नए बैट्समैन का और रईस को मिलते हुए विकेट नंबर 9 अपनी टीम के लिए लिया। क्या ऑल आउट कर पाएंगे आज? ग्लोबलिंक वेस्ट आर शिपिंग, उन्होंने ये सुनिश्चित किया है कि हम टाइटेनिक नहीं है, हमारा जहाज पानी में तैरेगा, अपने गंतव्य स्थान पर पहुंचेगा, बिल्कुल उस तरह जिस तरह लिफाफे के ऊपर चिपकाया गया पोस्टल स्टैंप लिफाफे के साथ डिलीवर होता है, हम हमारे लक्ष्य को आंखों से ओझल नहीं होने देंगे और हम हमारे गंतव्य स्थान पर पहुंचेंगे। यह इशारा यहां पर भरत लोहार और उनकी टीम द्वारा दिया गया है। आखिरी बैट्समैन है अमीन, भरत लोहार स्वयं एज अ कैप्टन आप देख रहे हो उन्हें फाइन लेग पर, कितने कैप्टन फाइन लेग पर आपको दिखते हैं, उन्हें पता है कि ये नाजुक स्थिति है मैच की और उसमें फाइन लेग पर से यहाँ पर दिक्कत हो सकती है। अपने आप को की पोजीशन में रखा है भरत लोहार ने, पचास पर भी पहुंच पाएंगे नहीं अब ये सवाल या निशान उठता हुआ। राइस साउंड द विकेट आते हुए गति परिवर्तन और अंदर की तरफ मूव हो गई गेंद और डॉट बॉल।
आखिरी ओवर चल रही है, रेस की है, बॉल पटक्कर करने का प्रयास था इस बार, बेहतर बॉल थी। सबसे बड़ी बात है कि ऑफ और मिडिल स्टंप के आसपास गेंद को दस्तक देना, चाहे टेनिस बॉल हो, चाहे लेदर बॉल हो, चाहे रबर बॉल हो, आपकी लाइन और लेंथ, गेंद का टप्पा, ये तमाम चीजें मायने रखती है। छियालीस पर नौ। इस बार भी देखिए वहां पर गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हो पाया, गेंद उनके बगल से जा रही है, बांध कर रखा है यहां पर बल्लेबाजों को श्रीलंका के ग्लोबलिंग वेस्ट आर शिपिंग। इसका पूरा क्रेडिट जाता है उनके गेंदबाजों को। रईस इस बार हुक कर दिया है, लेकिन वहां क्षेत्ररक्षक मौजूद, और इसके पहले एक रन वहां पर मुकम्मल किया था, काफी समय बाद ये रन मिला है, और इसके साथ ही स्कोर आगे बढ़ता हुआ 47 फॉर द लॉस ऑफ 9 विकेट्स। और अब मुकाबला जीतने के लिए जो टारगेट होगा वो होगा 48 रनों का। तो दोस्तों एक बार फिर से शारजा के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है NPL सीजन 2 के लिए। और इस वक्त सुपर फैशन श्रीलंका की टीम बिल्कुल 48 गेंदों में 48 रनों का उन्होंने लक्ष्य दिया हुआ है अपनी प्रतिद्वंद्वी टीम को ग्लोबलिंग वेस्ट आर शिपिंग, जो अब टीम हडल ले रही है। और ये आज के कॉरपोरेट कल्चर में बहुत आम बात हो गई है, क्रिकेट हो या कॉरपोरेट, टीम मीटिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, और इसके 3D इफेक्ट होते हैं। पहली चीज है डिस्कस, दूसरी चीज है डिसाइड, और तीसरी चीज है ड्राइव। 3D, डिस्कस, डिसाइड एंड ड्राइव। अब जो डिस्कस किया है, जो डिसाइड किया है, वो ड्राइव होगा या नहीं, आइए सुनते हैं इसका आंखों देखा हाल मेरे काबिल दोस्त चंद्रकांत शेटे से। धन्यवाद। Two, and I would like to call upon captains of Jijan Knights India, who are going to take on EFS Masters. And I shall request captains of both the team to be present for the toss ceremony. This is match number 8. Abdul Qadir Lokhandwala, how can I forget him? क्योंकि ये लोखंड वाला है, ये हिम्मत वाला है, ये मत वाला है, ये रन वाला है, ये जिगर वाला है। आइए आपका हार्दिक स्वागत है, एंड वी ऑल्सो वेलकम जीजा नाइट्स कैप्टन ईयर। और सम हिलेरियस एंड लाइट मोमेंट्स, तन्वीर इज ट्राइंग टू हाइड द कॉइन। Abdul Qadir has told heads, and heads it is. So Abdul Qadir, सबसे पहले तो
आपके दूसरे लीग मैच के लिए हार्दिक स्वागत है। पहला मैच आज आपके लिए सही नहीं रहा, टॉस जीतकर आपने फील्डिंग ली और आप खुद जल्दी रन आउट हो गए, तो ये मद्देनजर रखते हुए आप इस मुकाबले में टॉस जीतकर आपने क्या डिसीजन लिया है? ये बार हम लोग बॉलिंग करेंगे फिर से, और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये मैच का जो रिजल्ट है वो पिछली मैच से टोटल अलग होगा। Well, कोई एक बात जो आपको लगती है कि आपके लिए सही नहीं रही पहले मैच में, तो वो क्या थी? आई थिंक टॉस ही सही नहीं था क्योंकि पहली मैच में हमें बॉलिंग करनी थी, बट अनफॉर्चुनेटली वो टॉस भी हम हार चुके हैं, लेकिन अब ये टॉस जीते हैं तो बॉलिंग करेंगे। आई थिंक हम चेज काफ़ी अच्छा करते हैं और हमारे पास जो बॉलर्स हैं, अगर हम 70-80 का टारगेट देते या 70 तक भी पहुंचते तो वी कैन डिफेंड इट। जो पहले मुकाबले में आपकी टीम खेली थी, क्या उसमें कोई बदलाव है या आप सेम टीम से खेलना चाहेंगे? हाँ ज़रूर, उसमें बदलाव है, 4 प्लेयर्स हमने चेंज करे हैं क्योंकि हमारे पास काफ़ी अच्छा बैंक स्ट्रेंथ है, तो 4 चेंजेस है, 2 बैट्समैन चेंज हुए और 2 बॉलर्स चेंज हुए। Well, thank you so much for talking to us, Abdul Qadir Lokhandwala. We wish you good luck. Now, I have with me captain of G-Jan Knights. So, welcome, skipper. And how's the feeling? Did you get a chance to talk to your boys after you missed out on the first match? And what did you say to your boys? Yeah, I think we just miscalculated a bit and we played a lot of shots in the air. I think from the past matches that we have seen since morning that it's good to rotate the strike first and then go for the slog overs. So that was a little miscalculation on this ground, and probably we'll come back more strong in this game. How is the pitch playing? I mean, do you think that is batsman friendly wicket? See, it's like a soft ball, and I don't see it, the ball is moving or anything. It's very straight. It's a very batting-friendly track as of now. Any changes in your squad? Yeah, we have one change. In place of Rizwan Ahmed, we have Saad playing. And as a captain, what message you would like to convey to your team before the start of the game? I think to see the match situation and give their 100% and play their natural game. They don't need to do anything extra. They have been playing for a long time. And I think just to give their natural effort, that will be great. Well, thank you so much for talking to us. So, news from the middle is that the team EFS Master have won the toss and they will be bowling first. It will be interesting to see whether they become master of the game as well, because they are going to play against a team that is going to play with G-Jan Se, that's G-Jan Knights. What will be the result? I am not Nostradamus and I would not like to predict it, but it should be a good game because both the teams lost their first game and they would love to register their first win. But as of now, let us focus back on the game that's going on, and it will be Chandrakant Shete who will be enthralling you and entertaining you with this commentary. Thank you, Harish Pandya sir. Full toss, covers की दिशा में खेला है, बेहतरीन स्ट्रोक मंगेश वैद्य के बल्ले से निकला 4 रनों के लिए। पहले बल्लेबाजी करते हुए सुपर फैशन श्रीलंका ने रन बनाए थे 47, जीत के लिए 48 रनों की ज़रूरत 48 और 48 रनों की ज़रूरत और 48 रनों की ज़रूरत होने पर सलामी बल्लेबाज बल्लेबाजी के लिए प्रारंभिक बल्लेबाज मंगेश वैद्य और भरत लोहार। अच्छी गेंद, ब्लॉक होल में डालने की कोशिश, डॉट बॉल, कोई रन नहीं मिलेगा। पहले बल्लेबाजी करते हुए बहुत ही अच्छी गेंदबाजी देखने मिली, सुल्तान हो, सिब्बान हो, रईस हो, भरत लोहार सर हो, बहुत सभी ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की और सिर्फ 47 रनों पर रोका और 8 निर्धारित 8 ओवर्स में 48 रनों की ज़रूरत जीतने के लिए। हमीद श्रीलंका सुपर फैशन के लिए पहला ओवर लेके गेंदबाजी के लिए, मंगेश वैद्य जबकि बहुत ही फॉर्म में चल रहे हैं,
टेनिस क्रिकेट विश्व में। उल्टॉस गेंद, बेहतरीन स्ट्रोक मंगेश वैद्य की बल्ले से सीमा रेखा के बाहर, चार रनों के लिए। फिर एक बार नौ रनों पर स्कोर कार्ड, नौ रनों पर जाता हुआ मंगेश वैद्य, जो मुंबई के माहुल कोलीवाड़ा के रहने वाले हैं। मुंबई के बेहतरीन बल्लेबाज माहुल श्री गणेश माहुल के लिए भी खेलते हैं, और विक्रोलियंस विक्रोली टेनिस क्रिकेट विश्व की एक बेहतरीन टीम, उसके लिए भी परफॉर्मेंस देते हैं अमोल मात्रे एंड कंपनी के लिए। आज यहाँ खेलने के लिए तैयार मंगेश वैद्य, धाकड़ बल्लेबाज। अच्छी गेंद, अपटम के बाहर पिचिंग की थी, बैट का किनारा लिया और फ्लाई स्लीप के एरिया में। एक रन मिलेगा स्कोर कार्ड में, एक रनों से बढ़ोतरी पावर प्ले का। ये पहला ओवर चलता हुआ स्कोर कार्ड में बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड 10 रनों पर। जीत के लिए 48 रनों की ज़रूरत। दुनिया की सबसे बड़ी टेनिस बॉल क्रिकेट प्रतियोगिता 10PL में सभी दर्शकों का, जो यूट्यूब द्वारा और मैदान में भी मैच का आनंद ले रहे सभी दर्शकों का तहे दिल से स्वागत। गेंदबाजी के लिए तैयार भरत लोहार, बल्लेबाजी के लिए तैयार अमित का सामना करेंगे। अगली गेंद, अच्छी गेंद थी, कलाइयों के सहारे मोड़ दिया स्क्वायर लेग, शॉर्ट स्क्वायर लेग की दिशा में। अच्छी गेंद थी, अच्छी तरह से खेल लिया, अच्छी गेंद को अच्छी तरह से खेला और एक रन हासिल किया। बहुत ही अच्छा तजुर्बा है, राहुल इलेवन हो, मैचलेस इलेवन हो, बड़ी बड़ी प्रतियोगिता, फिलहाल ब्रह्मा बॉयज पंड्या बॉयज से भी खेल चुके हैं, तो पिछले 20-25 सालों से प्रोफेशनल क्रिकेट खेलने का बहुत ही बड़ा तजुर्बा भरत लोहार इनके पास है। बल्लेबाजी के लिए जो आए भरत लोहार और उनके साथ बल्लेबाजी कर रहे हैं मंगेश वैद्य, फिलहाल बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। पिछले महीने रायगढ़ के चिरले में मैन ऑफ द सीरीज की बाइक भी ली थी। पहले ओवर के समाप्ति के बाद स्कोर कार्ड जाता हुआ 11 रनों पर। जीत के लिए 48 रनों की जरूरत। एक बहुत बड़ी प्रतियोगिता जिसमें पूरी दुनिया से टेनिस क्रिकेट विश्व के खिलाड़ी दाखिल हुए हैं शिरकत करने, अपने खेल का दमखम दिखाने के लिए शारजा इंटरनेशनल स्टेडियम पे। टेनिस क्रिकेट विश्व की सबसे बड़ी इनामी राशि वाली प्रतियोगिता 10PL। tayara.com प्रेजेंट 10PL पावर्ड बाय अफियाना टूर्स एंड ट्रेवल्स। गेंदबाजी में बदलाव, गेंदबाजी के लिए सिफान, खुद का पहला और पारी का दूसरा ओवर लेके गेंदबाजी के लिए। देखते किस तरह की गेंदबाजी होती है इस गेंदबाज द्वारा। बल्लेबाज भरत लोहार बल्लेबाजी के लिए तैयार। आज इस प्रतियोगिता का पहला दिन और पहले दिन अच्छे अच्छे मैच देखने मिले, बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस गेंदबाज और बल्लेबाज दोनों द्वारा देखने मिला। शारजा इंटरनेशनल स्टेडियम में सभी दर्शकों का फिर एक बार स्वागत। अगली गेंद कवर्स की दिशा में खेलने की कोशिश भरत लोहार इनके द्वारा। शॉर्ट ऑफ गुडलेन स्पॉट पे पिचिंग थी, थोड़ा सा बैक फुट पे गए, कवर्स की दिशा में खेलना चाहते थे और एक रन मिलेगा भरत लोहार का। स्कोर कार्ड में बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ 12 रनों पर। आज मानो समूचे टेनिस क्रिकेट विश्व की नजरें जिस प्रतियोगिता पर लगी है। हर एक खिलाड़ी का सपना होता है यहाँ आए, यहाँ तक पहुँचे, यहाँ के अपना खेल और अपना दमखम दिखाए, और दुनिया भर से आए हुए टेनिस बॉल क्रिकेट खिलाड़ी। अगली गेंद, अच्छी गेंद थी, फिर एक बार शॉर्ट स्क्वायर लेग की दिशा में कलाइयों के सहारे मोड़ दिया भरत लोहार द्वारा, मंगेश वैद्य द्वारा, और स्कोर कार्ड में फिर एक बार एक रनों से बढ़ोतरी। श्रीलंका के गेंदबाज भी बहुत ही अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, बहुत श्रीलंका हो, पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो और समूचा हिंदुस्तान और मिडल ईस्ट में टेनिस बॉल का क्रिकेट बहुत बढ़िया तरीके से खेला जाता है। अगली गेंद कवर्स की दिशा में फिर एक बार खेलने की कोशिश भरत लोहार इनके द्वारा, स्कोर कार्ड में फिर एक बार एक रनों से बढ़ोतरी। स्कोर कार्ड जाता हुआ 14 रनों पर। और यूट्यूब के माध्यम से जो दर्शक हमसे जुड़े हैं, मुंबई हो, रायगढ़ हो, पुणे हो, ठाणे हो और पूरे समूचा महाराष्ट्र और समूचे विश्व में यह ऑनलाइन ये प्रतियोगिता 10PL जो दर्शक देख रहे हैं, उन सभी दर्शकों का भी इस प्रतियोगिता में तहे दिल से स्वागत। मंगेश वैद्य और भरत लोहार बल्लेबाजी के लिए। अगली गेंद कवर्स की दिशा में खेलने की कोशिश, हवा में खेली और बेहतरीन कैच, पहले विकेट का पतन, मंगेश वैद्य आउट होकर पैवेलियन की ओर।
पहले विकेट का पतन, कवर्स की दिशा में एक लॉफ्टेड स्ट्रोक खेलना चाहते थे और टाइमिंग मिस हुआ और एक अच्छा कैच लपक लिया श्रीलंका के खिलाड़ी ने, स्कोर कार्ड रुका हुआ 14 रनों पर, 14 लॉस ऑफ वन विकेट। ग्लोबल लिंक पहले विकेट का पतन, देखते हैं 48 रनों का ये लक्ष्य आसानी से हासिल किया जाता है या उन्हें रोका जाता है श्रीलंका। और ग्लोबल लिंक दुबई ने बल्लेबाज बल्लेबाजी के लिए अनफल, भरत लोहर का साथ देने बल्लेबाजी करने के लिए मैदान में आए अनफल। देखते हैं भरत लोहर आज अपना पूरा तजुर्बा पिछले 25 सालों से टेनिस क्रिकेट विश्व में अव्वल दर्जे का क्या टेनिस बॉल क्रिकेट खेल चुके हैं, लेदर बॉल क्रिकेट खेल चुके हैं, रबर बॉल क्रिकेट खेल चुके हैं और अंडर आर्म क्रिकेट भी बहुत अच्छी तरीके से भरत लोहर इन्होंने खेला है। अगली गेंद अपील की, बहुत ही बढ़िया अपील देखने मिली, अंपायर ने अपील को नकारा, अच्छी गेंद देखने मिली गेंदबाज सिफान द्वारा, बैक टू बैक दो अच्छी गेंद यह देखने मिली, स्कोर कार्ड रुका हुआ, बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी हो रही है शारजा इंटरनेशनल स्टेडियम में। सभी दर्शकों का दिल से स्वागत जिस स्टेडियम में। अगली गेंद फिर एक बार अच्छी गेंद, लेट कट खेलने की कोशिश, गली की दिशा में डायरेक्ट हिट करने की कोशिश नाकाम रही, एक रन मिलेगा भरत लोहर को, एक रन मिलेगा ग्लोबल लिंक को, स्कोर कार्ड में एक रनों से बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ 15 रनों पर, दो ओवर की समाप्ति, दो ओवर के समाप्ति के बाद स्कोर कार्ड 15 रनों पर, 33 रनों की जरूरत अभी भी जीत के लिए, 36 गेंदों में 33 रनों की जरूरत जीतने के लिए ग्लोबल लिंक को, जबकि एक विकेट का नुकसान उठाना पड़ा है मंगेश वैद्य के रूप में, मंगेश वैद्य आउट होकर पैवेलियन के ओर जा चुके हैं और बल्लेबाजी करने के लिए जो भरत लोहार है जिनके पास काफ़ी तजुर्बा है, श्रीलंका के खिलाड़ी भी बहुत बढ़िया प्रदर्शन कर चुके हैं इसके पहले भी सभी प्रतियोगिता में, जो मिडल ईस्ट में कतर हो, दुबई हो या और शारजा इधर कर चुके हैं, क्योंकि टेनिस बॉल का क्रिकेट जितना अच्छा सब भारतीय उपमहाद्वीप में समूचे बहुत ही अच्छी तरीके से खेला जाता है। देखते गेंदबाजी में बदलाव, धनु का खुद का पहला और पारी का तीसरा ओवर लेके गेंदबाजी के लिए तैयार, धनु का गेंदबाजी के लिए तैयार, तो बल्लेबाजी के लिए तैयार है भरत लोहार। टेनिस क्रिकेट एक जमाने में गली में गलियों में खेला जा रहा था, आज वही टेनिस बॉल क्रिकेट इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जा रहा है, जिस इंटरनेशनल स्टेडियम में अनगिनत रिकॉर्ड हुए हैं, जिस इंटरनेशनल स्टेडियम में सबसे ज्यादा वनडे मैचेस खेले गए हैं, जिस इंटरनेशनल स्टेडियम में बहुत ही अच्छी गेंद, फिर एक बार कलयो के साथ शॉट फाइन लेग की दिशा में खेला भरत लोहरा द्वारा ए स्ट्रोक, स्कोर कार्ड में एक रनों से बढ़ोतरी और काफ़ी तजुर्बेकार बल्लेबाज है भरत लोहार और मेरिट पे क्रिकेट खेलते हैं, मेरिट पे स्ट्रोक खेलते हैं, जैसी गेंद वैसा स्ट्रोक इनकी खासियत है और इसीलिए पिछले कितने सालों से अव्वल दर्जा का क्रिकेट इनके द्वारा खेला गया है। वही भरत लोहार नॉन स्ट्राइक में, स्ट्राइक पे अल्फल, गेंदबाजी के लिए फिर एक बार धनु का, अगली गेंद कवर्स की दिशा में खेलने की कोशिश, एक रन मिलेगा, अच्छी गेंदबाजी हो रही है हालांकि स्कोर का कम है और फिर भी श्रीलंका के गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और ग्लोबल लिंक की जो बल्लेबाज है एक एक रन लेके विजय की तरफ बढ़ रहे हैं, स्कोर कार्ड में एक रनों से बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ 17 रनों पर। टेनिस क्रिकेट एक ज़माने में देखा जाए तो छोटी छोटी प्रतियोगिता होती थी, गलियों में खेला जा रहा था, मगर आज स्टेडियम तक आया है, मतलब अनेक कारण है उसके और हम आरिफ भाई के भी शुक्रगुजार है इस टेनिस बॉल क्रिकेट को, जो खिलाड़ी अपने गांव गांव में क्रिकेट खेलते थे आज हवाई जहाज का सफ़र करके यहाँ तक आए। अगली गेंद शॉर्ट पिच गेंद थी, पुल की आज स्क्वायर लेग की दिशा में, डीप स्क्वायर लेग में, एक रन में स्कोर कार्ड में फिर एक बार बढ़ोतरी, अच्छी गेंदबाजी कर रही है, बड़ा स्ट्रोक खेलने की कोशिश कामयाब नहीं हो रहे और अच्छी गेंद बड़ा स्ट्रोक खेलने भी नहीं दे रहे,
डैमेज होता है ना म्हणून प्रैक्टिस बंद कीजिए डगआउट के बाजू में. अनुका अगली गेंद फिर एक बार कलाई के सारे शॉट मिड विकेट की तरफ मोड़ दिया. स्कोर कार्ड में फिर एक बार एक रनों से बढ़ोतरी है. स्कोर बड़ा स्कोर नहीं है तो एक एक रन से भी काम चल सकता है, जानते हैं दोनों बल्लेबाज, और उसी तरह से ये बल्लेबाजी की जा रही है. जबकि स्कोर कार्ड में एक रनों से बढ़ोतरी स्कोर कार्ड जाता हुआ 19 रनों पर. तीसरा ओवर चलता हुआ जबकि एक तरफ फैशन सुपर फैशन श्रीलंका और दूसरी तरफ ग्लोबल लिंक दुबई, दो बड़ी टीमें आमने सामने इस 10PL के दूसरे संस्करण के आज पहले दिन के आठवां मैच. अगली गेंद सामने की दिशा में खेलने की कोशिश, बेहतरीन स्ट्रोक भरत लोहार द्वारा. लॉन्ग ऑफ के खिलाड़ी जब तक आते गेंद थ्रो करते तब तक दो रन भरत लोहार और अनफल द्वारा. स्कोर कार्ड में दो रनों की बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ 21 रनों पर. एक शॉर्ट रन अंपायर द्वारा 20 रन. स्कोर कार्ड जीत के लिए 48 रनों की जरूरत, अभी भी 28 रनों की जरूरत है जीतने के लिए ग्लोबल लिंक को. भरत लोहार देखते हैं इस मैच को किस तरह आगे लेके जाते हैं. अनफल उनका साथ देने मैदान में. श्रीलंका के खिलाफ ये मुकाबला चलता हुआ ग्लोबल लिंक दुबई वर्सेस सुपर पैशन श्रीलंका के बीच ये कड़ा मुकाबला शारजा इंटरनेशनल स्टेडियम में 10PL का. अगली गेंद ऑफ स्टंप के बाहर थी, गिरने के बाद थोड़ी सी अंदर आई गोल्डन स्पॉट पर पिचिंग होने के बाद डॉट बॉल. अच्छी गेंदबाजी देखने मिली इस ओवर में इस गेंदबाज द्वारा धनुका द्वारा. तीन ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर कार्ड एक विकेट के पतन पर, स्कोर कार्ड 20 रनों पर. अभी भी जीतने के लिए जीत के लिए 30 गेंदों में 28 रनों की जरूरत, 30 गेंदों में 28 रनों की जरूरत. क्रिकेट का खेल अविश्वसनीय खेल है, हमें हमेशा आनंद देता है क्रिकेट का खेल. देखते हैं आज ये 10PL में इस दूसरे संस्करण में कौन सी टीम विजेता होती है और दुनिया की सबसे बड़ी इनामी राशि वाली प्रतियोगिता में कौन सी टीम जीती है. पिछले साल यही प्रतियोगिता पैसिफिक वेंचर दुबई ने जीती थी. इस संस्करण में दूसरा संस्करण कौन सी टीम जीती है. गेंदबाजी में बदलाव किया जा सिफान फिर एक बार खुद का दूसरा और पारी का चौथा ओवर लेके गेंदबाजी के लिए तैयार है शारजा क्लब एंड से. और अनफल के साथ में भरत लोहार बल्लेबाजी कर रहे हैं. अपने जीवन की हर एक खिलाड़ी को अपने जीवन की बेस्ट इनिंग यहाँ खेलनी होगी जबकि दुनिया का एक बेहतरीन प्रतियोगिता टूर्नामेंट चलता हुआ. अगली गेंद अच्छी गेंद थी पॉइंट की तरफ खेला. स्कोर कार्ड में एक रनों की बढ़ोतरी तो दोनों खिलाड़ी रिस्क नहीं ले रहे मगर एक एक रन बराबर ले रहे हैं. गैप में बॉल और स्कोर कार्ड में एक रनों की बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ 21 रनों पर. इसी शारजा इंटरनेशनल स्टेडियम में बहुत सारे रिकॉर्ड हो चुके हैं. आज भी हमें वो पारी याद आती है भारत रत्न सचिन रमेश तेंदुलकर की जो खेली थी 98 में. फिर एक बार अच्छी गेंद देखने मिली, ऑन साइड की दिशा में खेलना चाहते थे मगर एक रन चुरा लिया भरत लोहार और अनफल द्वारा. रन आना जरूरी है, किसी तरह भी रन आए मगर क्रिकेट के खेल में रन आना जरूरी है. वही हुआ, एक रन यहाँ चुराते हुए भरत लोहार और अनफल. स्कोर कार्ड में एक रनों से बढ़ोतरी, फिर एक बार स्कोर कार्ड जाता हुआ 22 रनों पर. जीत के लिए 48 रनों की दरकार. टेनिस क्रिकेट विश्व की सबसे बड़ी प्रतियोगिता पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में बहुत बड़े पैमाने पर यह खेल खेला जाता है. लेदर बॉल क्रिकेट की तरह ही एक क्रिकेट हर एक गांव में टेनिस बॉल क्रिकेट खेला जाता है. अगले गेंद रिवर्स स्वीप की कोशिश मगर खिलाड़ी वहां मौजूद, रन नहीं मिलेगा. कॉल दिया भरत लोहार, इन्होंने रन नहीं हो सकती और डॉट बॉल देखने मिली. स्कोर कार्ड रुका हुआ
48 रनों की जरूरत, मगर सुपर फैशन श्रीलंका के गेंदबाज काफी कसी हुई गेंदबाजी कर रहे हैं। अगली गेंद फाइनल के दिशा में खेला, बेहतरीन स्ट्रोक, सीमा रेखा के बाहर, एक कड़ा प्रहार 4 रनों के लिए। चार रनों से स्कोर कार्ड ने छलांग लगाई, स्कोर कार्ड जाता हुआ 26, अभी भी 22 रनों के दरकार। तैयारा डॉट कॉम प्रेजेंट 10 PL पावर्ड बाय नफियाना टूर्स एंड ट्रेवल्स। सभी दर्शकों का फिर एक बार तहे दिल से स्वागत। अच्छा शॉर्ट पिच गेंद थी, नसीहत दी, फाइनल की दिशा में खेला 4 रनों के लिए। अगली गेंद अच्छी गेंद थी और इस गेंद को पॉइंट की दिशा में खेला 1 रनों के लिए। यही कर रहे दोनों बल्लेबाज, अच्छी गेंद खेलकर 1 रन निकाल रहे और माइनस गेंद है उसको सीमा रेखा के बाहर पहुंचा रहे। स्कोर कार्ड में 1 रनों की बढ़ोतरी, स्कोर कार्ड जाता हुआ 27, अभी भी जीत के लिए 21 रनों की दरकार। उसको मत ये कर, उसका नाम एज अ मैनेजर ही दे टेनिस क्रिकेट। अगली गेंद बैकफुट पे जाके खेलने की कोशिश थी और पिचिंग होने के बाद थोड़ी सी बाउंस हुई और थोड़ी सी टर्न भी हुई और सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में जाती हुई। जिस खेल ने हम सभी को दीवाना बना दिया है वो है टेनिस बॉल क्रिकेट का खेल, और वही टेनिस बॉल क्रिकेट का खेल समूचे विश्व को शारजा इंटरनेशनल स्टेडियम में लेके आया है 10 PL के लिए। सभी दर्शकों का फिर एक बार स्वागत। चार ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर कार्ड जाता हुआ 27 रनों पर, 1 विकेट के नुकसान पर ग्लोबल लिंक दुबई अभी भी जीतने के लिए 4 ओवर्स में 24 गेंदों में 21 रनों की दरकार। श्रीलंका सुपर फैशन श्रीलंका बनाम ग्लोबल लिंक दुबई। और अगली कमेंट्री के लिए मेरे काबिल दोस्त कुणाल दाते, जो महाराष्ट्र के मशहूर कमेंटेटर है, उनके पास जाएंगे। कुणाल हेलो यस, थैंक यू चंदू शेट्टी जी। फिर से एक बार चलते हैं शारजा क्रिकेट इंटरनेशनल स्टेडियम में, वर्ल्ड का सबसे बेहतरीन स्टेडियम और सबसे बड़ा क्रिकेट का टूर्नामेंट 10 PL 2018 सीजन 2। फिर से एक बार सभी दर्शकों का स्वागत है। Tayara.com presents 10 PL powered by Nafia Tours and Travels Season 2. ये मैच 24 गेंदों में 21 रन यहां पर बनाने बल्लेबाजी करने वाली टीम को। ग्लोबल लिंक वेस्ट इंडीज टीम को गेंदबाज तैयार। इस बार लेफ्ट हैंड ओवर द विकेट, अंपायर्स अजान ब्रेक, गेम विल स्टॉप, थैंक यू। चार लोग हैं तो फिर भी थोड़ा लोड ये हो जाता है, क्वालिटी नहीं दे पाएगा। मेन क्या है, बोलने के लिए तो बोल देगा, क्वालिटी देना है तो रेस्ट चाहिए। Thank you.
उमेश इलेवनचा पण एक पण प्लेअर नाही. उमेश इलेवनचा Mr. Khan, he handles the entire stadium, GM of the Sharjah Cricket Stadium. जेएनपीटीला वगैरे असे शिपिंग कंपनीज असतात ना, जे कंटेनर येतात जातात. फिर से एक बार चलते हैं मैदान के भीतर. अजान के बाद फिर से एक बार जुड़ते हैं मैदान में. बेहतरीन मुकाबला वेस्टर्न ग्लोबल लिंक के खिलाफ यहां पर सुपर फैशन श्रीलंका. 48 रनों का टारगेट यहां पर रखा था सुपर फैशन श्रीलंका इस टीम ने वेस्टर्न ग्लोबल लिंक इस टीम के सामने. पारी का चलता हुआ ये पांचवा ओवर. 28 रन यहां पर स्कोर कार्ड पे नजर आते हुए. फिर से एक बार गेंदबाज तैयार पांचवे ओवर में. इस बार लेफ्ट आर्म राउंड विकेट, अच्छा स्ट्रोक यहां पर कवर की तरफ खेल दिया था भरत लोहार ने. एक खबू बल्लेबाज, काफी बड़ा एक्सपीरियंस है इस टेनिस बॉल क्रिकेट का भरत लोहार को. हमेशा से कहा जाता है एक्सपीरियंस इज अ गुड टीचर, अनुभव अध्यापक का काम करती है. फिर आप क्रिकेट खेलो, दुनिया के किसी भी हिस्से में आप जाओ, और वही यहां पर दिखाई देता हुआ भरत के माध्यम से. फिर से एक बार गेंदबाज तैयार लेफ्ट आर्म राउंड विकेट, पटकी हुई गेंद थी, बैकफुट पे गए, शॉर्ट आर्म पुल किया, मिड विकेट की जानिब से गेंद जाती हुई और यहां पर आता हुआ ये 10 पीएल चौका बेहतरीन स्ट्रोक. अनफल के बैट से आता हुआ ये बेहतरीन स्ट्रोक. हैंड एंड आई कोऑर्डिनेशन देखिए अनफल का, पता था उन्हें पटकी हुई गेंद थी, बैकफुट पे गए, स्ट्रोक के लिए जगह बनाई, शॉट आर्म पुल कर दिया, बंदूक से जैसे गोली निकलती है उसी रफ्तार से ये गेंद सीधा बाउंड्री लाइन के बाहर चली गई. चार रनों के लिए बेहतरीन स्ट्रोक इस बार अनफल के बैट के द्वारा. अच्छा खेल रहे अनफल, उनके साथ इस बार एक्सपीरियंस होल्डर बल्लेबाज भरत काफी समय से क्रिकेट में खेलते नजर आ रहे. 33 लॉस ऑफ वन विकेट वेस्टर्न ग्लोबल लिंक. 48 रन यहां पर बनाने, 15 रन यहां से बनाने होंगे. यहां पर खराब स्ट्रोक सिलेक्शन, अच्छा स्ट्रोक आया था इससे पहले वाली गेंद पर, आवश्यकता नहीं थी स्ट्रोक की, लेकिन यहां पर जानबूझकर खेला गया स्ट्रोक. अच्छी गेंदबाजी, कमबैक होता हुआ बॉलर के माध्यम से. जिस तरह से श्रीलंका की टीम इस शारजा इंटरनेशनल स्टेडियम में खेलते नजर आ रही है, 10PL सीजन 2 आपके सामने. इस बार अच्छी गेंद, हल्के हाथों से इसे खेल दिया, फ्लिक कर दिया शॉर्ट बैक पर स्क्वायर लेग की तरफ. एक रन यहां पर मुकम्मल करेंगे दोनों बल्लेबाज. एक रन के साथ यहां पर कुल रन संख्या होती हुई 34 रन. पारी का चलता हुआ यह पांचवा ओवर, ओवर नंबर 5 आपके सामने. 48 रनों का टारगेट यहां पर सेट किया था बल्लेबाजी करते समय श्रीलंका की इस टीम ने, सुपर फैशन श्रीलंका.
और उनके सामने इस बार वेस्टर्न ग्लोबल लिंक। इस बार बल्लेबाज भरत के लिए पांचवें ओवर की अगली गेंद, तेज कदमों के साथ इस बार बैकफुट पे जाके स्ट्रोक के लिए जगह बनाकर एक सॉफ्ट हैंडेड स्ट्रोक लगा दिया भरत ने कवर पॉइंट और पॉइंट के बीच में। एक रन यहां पर भरत के खाते में जोड़ता हुआ कुल रन संख्या होती हुई 35। पारी का यहां पर पांचवा ओवर समाप्त हो चुका है। पांच ओवर के समाप्ति के बाद 35 रन आने वाली गेंदे यहां से होंगे 18 गेंदों में रन बनाने हैं 13 रन 18 गेंदे इस मैच के दौरान। थैंक यू टीजे Terra.com इंडिया प्रेजेंस 10PL पावर्ड बाय नाफिया टूर्स एंड ट्रैवल्स। हमारे सपोर्ट स्पॉन्सर्स इंटर ग्लोब मराइन, VBT टेक टिम्बर्स, पैसिफिक वेंचर्स, कीटिंग पार्टनर OOK, FNB पार्टनर दिल्ली दरबार, मीडिया पार्टनर सोनी मैक्स, रेडियो पार्टनर सुनो 1024। और ये क्रिकेट का काफी सुहाना सफर इस दूसरे सीजन में आपके स्क्रीन पर यहाँ पर आरिफ भाई नजर आ रहे, इनकी जानिब से ये प्रतियोगिता यहाँ पर खेली जा रही है। क्रिकेट से काफी लगाव रखने वाले इंसान और आज आपके सामने क्रिकेट का एक कहा पी सुहाना सफर यहाँ पर पेश करते हुए 10PL सीजन 2। भी यहाँ से 13 रन बनाने बल्लेबाजी करने वाली टीम को वेस्टर ग्लोबल लिंक इस बार श्रीलंकन सुपर फैशन के सामने खेलते हुए। पारी का यह चलता हुआ छठा ओवर शारजा क्रिकेट क्लब एंड की ओर से दूर वाली छोर से गेंदबाज तैयार होंगे गेंदबाजी करने के लिए। चरना करेंगे गेंदबाजी इस छठी ओवर में, जबकि बल्लेबाज भरत उनके सामने खेलेंगे। फील्ड अगर देखा जाए शॉट फाइन लेग शॉट स्क्वायर लेग 30 यार्ड सर्कल के अंदर बैकवर्ड पॉइंट यहां पर नजर आता हुआ, शॉट कवर यहां पर नजर आता हुआ, मिड ऑफ मौजूद उसी के साथ ऑन साइड में अगर देखा जाए तो बैकवर्ड स्क्वायर लेग मिड विकेट मौजूद। लॉन्ग ऑन यस बैटिंग पावर प्ले यहां पर कॉल कर दिया है हमारे अंपायर ने। यहाँ पर बल्लेबाजी करने वाले टीम के लिए ये काफी क्रूशियल होगा बैटिंग पावर प्ले, यहाँ से रन जोड़ने का प्रयास करेगी इस मैच में। देखना चाहेंगे भरत किस तरह से बैटिंग पावर प्ले का इस्तेमाल करते हैं इस मैच में, क्योंकि आने वाली गेंदें 18 गेंदों में यहाँ पर 13 रन मुकम्मल करने की जरूरत बैटिंग करने वाली टीम वेस्टर्न ग्लोबल लिंक। तो पहली गेंद यहाँ पर लेकर आएंगे धनुका। पहली गेंद पटकी हुई गेंद थी, अच्छा स्ट्रोक इस बार मिड विकेट के ऊपर से खेल दिया, अच्छा बेहतरीन फुटवर्क का इस्तेमाल उसी के साथ बेमिसाल टाइमिंग के साथ गेंद जाती हुई मिड विकेट बाउंड्री लाइन के ऊपर से यह आता हुआ 10PL चौका। इससे पहले भी आपने देखा था T10 लीग इसी शारजा स्टेडियम में हुई थी, मराठा अरेबियन वीरेंद्र सहवाग की जो टीम थी उस टीम के लिए भी आरिफ भाई इन्होंने अच्छी भूमिका यहाँ पर अदा की थी। क्रिकेट के प्रति काफ़ी दिलचस्पी रखने वाले इंसान, क्रिकेट के लिए जी जान से हमेशा क्रिकेट के प्रति एक अच्छी भावना से नजर आने वाले इंसान, और एक अच्छा मंजर आपके सामने पेश किया है इस 10PL के माध्यम से। पिछले साल ये सीजन की चर्चा YouTube, WhatsApp, Twitter, Facebook सभी सोशल मीडिया नेटवर्क पर इस तरह से हुई थी, और विश्व भारत में सभी देशों में श्रीलंका, पाकिस्तान, बांग्लादेश कंट्रियों में काफ़ी नवाजा गया है इस टूर्नामेंट को। तो इस बार अच्छा स्ट्रोक, एक रन तो जरूर मिलेगा बल्लेबाज को। एक रन के साथ कुल रन संख्या होती हुई
41 48 रन यहां से बनाने थे बल्लेबाजी करने वाली टीम को। वेस्टर्न ग्लोबल लिंक यहां से 7 रन दूर अपने पहली जीत से वेस्टर्न ग्लोबल लिंक। तो देखना चाहेंगे सुपर फैशन श्रीलंका क्या ये 7 रन रोक सकेंगे। इसे एक बार धनुका फुलर लेन की गेंद थी, काफी तेज तर्रार गेंद, विकेट कीपर के दस्तानों में अच्छी गेंदबाजी इस बार धनुका के माध्यम से। मेरिट पर गेंदबाजी करनी होगी इस बार धनुका को। जिस तरह से ये मुकाबला चल रहा है आपके सामने, धनुका का बॉलिंग एनालिसिस अगर देखा जाए, अब तक 10 गेंदे फेंक चुके धनुका, 6 की औसत से यहाँ पर रन उन्होंने मुकम्मल कर दिए थे उनके खिलाफ बल्लेबाजों ने। इस बार अच्छा स्ट्रोक, बैकफुट पे गए, स्ट्रोक के लिए जगह बनाकर इसे खेल दिया कवर की तरफ और तब तक 1 रन यहां पर मुकम्मल कर लिया दोनों बल्लेबाजों ने। भरत काफी अच्छा यहां पर क्रिकेट खेलते नजर आ रहे, फुटवर्क अच्छा है उनका, टाइमिंग अच्छा करती है और उसी के साथ हैंड एंड आई कोऑर्डिनेशन। भरत इतने सालों से क्रिकेट खेल रहे, एक लंबे रेस के खिलाड़ी नजर आ रहे भरत इस मैच में भी, इसीलिए तो हम हमेशा कहते हैं एक्सपीरियंस इज अ गुड टीचर। वही यहाँ पर नजर आता हुआ भरत के माध्यम से बेहतरीन पारी इस मैच में। उन्हें पता था बॉल टू रन यहाँ से बनाने हैं और मैच विनिंग पारी खेलते हुए भरत अपने टीम को संवारते हुए। इस बार ये अच्छी गेंद थी, फ्रंट फुट पर आकर खेलना चाह रहे थे, टप्पा गिरने के बाद एक हल्का सा उछाल यहाँ पर नजर आया और इसी के साथ सीधे विकेट कीपर के हाथों में ये जाती हुई गेंद। इसी तरह से पारी का यहाँ पर छठा ओवर समाप्त होता हुआ 6 ओवर के समाप्ति के बाद कुल रन संख्या 48 रनों के जवाब में 42 रन और आने वाली गेंदें यहाँ से होंगी 12। 12 गेंदों में रन बनाने हैं वेस्टर्न ग्लोबल लिंक को 6। तो 6 रन यहाँ से बनाने हैं, आने वाली गेंदें होंगी 12। वेस्टर्न ग्लोबल लिंक इस टीम को पहली जीत यहाँ पर दर्ज कर पाएगी टीम वेस्टर्न ग्लोबल लिंक या उनके सामने फिर से एक बार कड़ा संघर्ष नजर आएगा सुपर फैशन श्रीलंका टीम की जानिब से। तो इस बार हमारे पैविलियन एंड से गेंदबाज तैयार। निशान दिलीप इस बार इस पारी का 7वां ओवर लेकर आएंगे। 12 गेंदे 6 रन में 6 रन यहां पर बनाने बल्लेबाजी करने वाली टीम को। 12 गेंदे शेष होगी इस पारी की। निशान इस बार सुपर फैशन श्रीलंका इस टीम के लिए पार्टनरशिप अगर देखा जाए तो 28 रन का पार्टनरशिप यहां पर होता हुआ। भरत खेल रहे 16 रन पर तो अनफल यहां पर खेल रहे 15 रनों पर। एक्स्ट्रा अगर देखा जाए तो एक करंट रन रेट अगर देखा जाए तो 7 की औसत से यहां पर बल्लेबाजी कर रही है टीम वेस्टर्न ग्लोबल लिंक। यहां से रिक्वायर रन रेट महज 3, काफी छोटा रन रेट। लास्ट विकेट अगर देखा जाए तो मंगेश वेती, ओहो काफी तेज गेंद थी, अच्छी गेंद, बेहतरीन कॉन्टेस्ट नजर आता हुआ इस बार श्रीलंका सुपर फैशन। इस तरह से अगर देखा जाए शाम के समय में ऐसा लग रहा था मैच अच्छे हो रहे थे और उसी के बाद जैसे फ्लड लाइट्स यहाँ पर या आर्टिफिशियल लाइट्स चालू हो गई, थोड़ा सा मंजर यहाँ पर कहानी में ट्विस्ट आता हुआ, लेकिन एक अच्छा मुकाबला यहाँ पर दर्शकों के सामने जिस तरह से श्रीलंकन टीम यहाँ पर खेल रही है। दूसरी गेंद इस बार ऊंची गई गेंद, लेकिन नो मैंस लैंड में गेंद गिरी। तब तक 2 रन यहां पर भरत ने मुकम्मल कर लिए और 2 रनों के साथ यहां पर कुल रन संख्या होती हुई 44 रन। 48 रनों का टारगेट इस बार सेट किया था, यहां से जीत से मैं कहूंगा 4 रन दूर है वेस्टर्न ग्लोबल लिंक इस मैच में। भरत ने काफी बढ़िया इनिंग यहां पर पेश की जिस तरह से वो खेल रहे 18 रनों पर, उनके साथ अनफल जो कि 15 रनों पर। पार्टनरशिप अगर देखी जाए तो एक अच्छी पार्टनरशिप यहां पर बिल्ट होती हुई, साझेदारी जिसे कहा जा सकता है 30 रनों की इस मैच में और बेहतरीन इनिंग उनके माध्यम से। फिर से एक बार गेंदबाज तैयार।
अच्छी गेंद, अच्छा खेल दिया, इसे लॉफ कर दिया था ऑफ साइड में, एक रन तो जरूर मुकम्मल करेंगे। मैं तो कहूंगा यहाँ पर भरत ज्यादा प्रेशर में नहीं नजर आ रहे, उन्हें पता है हल्के हाथों से सॉफ्ट हैंड से अगर खेला जाए जहां जहां हमें गैप मिलेंगे वहां वहां हमें बस रन करते जाना है, और वही स्ट्रैटेजी के साथ भरत मैदान में खेलते हुए, इसीलिए तो भरत को लंबी रेस का घोड़ा माना जाता है इस क्रिकेट की दुनिया में, और वही लंबी रेस का घोड़ा आज भी इस मैच में बेहतरीन परफॉर्मेंस देता हुआ अपनी टीम के लिए। फिर से एक बार गेंदबाज तैयार, अच्छी गेंद, उसी के साथ अच्छा स्ट्रोक, मैच फिनिश कर देने वाला ये स्ट्रोक तो जरूर होगा, और इस बार अनफल ने लगाया ये विनिंग चौका, और इसी के साथ विस्टार ग्लोबल लिंक यहां पर अपनी पहली जीत दर्ज कर चुकी है। हैड लक सुपर फैशन श्रीलंका, वेल प्लेड बॉयज, विस्टार ग्लोबल लिंक। हेलो हेलो, तो इस मैच के मैन ऑफ द मैच होंगे भरत लोहार, जिन्होंने बल्लेबाजी करते समय यहां पर रन मुकम्मल किए 19, और उसी के साथ गेंदबाजी जब उन्होंने की तो चार रन देकर यहां पर एक विकेट झटका था श्रीलंकन सुपर फैशन का। तो इस मैच के मैन ऑफ द मैच भरत लोहार, आइए प्रेजेंटेशन बॉक्स में फिर से एक बार जुड़ेंगे हम हरीश पंड्या सर के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया कुणाल दाते। दोस्तों अब मैं मंजूर भाई से दरख्वास्त करूंगा कि हमारे बीच EFS मास्टर टीम के जो ओनर है उनको हम यहाँ पर ये सम्मान चिन्ह देकर सम्मानित करें। फेलिसिटेशन EFS मास्टर्स, वी आर थैंकफुल टू यू फॉर पार्टिसिपेटिंग इन दिस टूर्नामेंट, कीप प्लेइंग, कीप विनिंग। आइए अब मैन ऑफ द मैच अवार्ड की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं। भरत लोहार, पूरे हिंदुस्तान में नहीं पूरी दुनिया में हिंदी में एक मुहावरा है, 100 सोनार की और एक लोहार की, और ये लोहार जब अपना बल्ला घुमाता है तो लोहे का हथौड़ा भी उसके सामने शर्मा जाता है। तो भरत लोहार, वी रिक्वेस्ट यू टू कम हियर एंड कलेक्ट योर अवार्ड। मंजूर भाई के हाथों ये खूबसूरत मेडालियन और पेट्रोमैन इवेंट्स की ओर से दिया जाने वाला ये वाउचर, कॉन्ग्रेचुलेशंस भरत। कहते हैं कि दुनिया गोल है, आज से लगभग 1.5 साल पहले अमा को चैलेंजर्स के लिए खेलते हुए पहले ही दौर में चुनौती खत्म हुई, भरत लोहार ने तब हैट्रिक ली, आज 18-20 महीने बाद इसी शारजा के मैदान पर भरत लोहार लीड कर रहा है और भरत लोहार कप्तान की पारी खेल रहा है, टीम को जिता रहा है, सो इट्स अ फुल सर्कल, और इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? वो तो क्रिकेट है, अभी सर्कल आपने बरोबर बोला, अभी गए साल भी 10 PL हुई, इस साल भी हुई और आने वाले सालों में होती रहेगी, और जब तक अपना मतलब एज के हिसाब से जब तक फिट हूँ तब तक इधर आते भी रहूँगा, कोई भी टीम में अगर कोई मिलता है तो आरिफ भाई तो है ही, बुलाएंगे खेलने के लिए, और एक अच्छा टूर्नामेंट है तो अच्छा टूर्नामेंट में अभी हम बॉम्बे से हमारा स्पॉन्सर ने इतना हम पे खर्चा किया है तो थोड़ा उसका मनी को वर्थ तो होना चाहिए, और इस बार हमारी साइड भी प्रॉपर है, प्रॉपर अटैक है, आपने देखा बॉलर्स भी अच्छे हैं, बैट्समैन भी अभी बचे हैं, और ये मैच 48 का था तो इसमें आपको मारने की ज़रूरत नहीं थी, थोड़ा अपना टेक्निकली खेल के जीतने की ज़रूरत थी तो वो मैंने मेरा काम कर दिया है बस। और थैंक यू सो मच भरत हमसे बात करने के लिए, हमेशा खेलते रहें और ताजगी के साथ आगे बढ़ते रहें।